वाले। जी हाँ दोस्तों, हमारे पास है एक नवरत्न हेयर ऑयल की डब्बी यार ये तो पागल है। हमारे पास है नवरत्न ऑयल की बोतल और हमारे पास मौजूद है एक बाइक। जी हाँ दोस्तों, आज हम बाइक के इंजन के अंदर डालेंगे वो हेयर ऑयल का पूरा बोतल और फिर देखते हैं गाड़ी किस प्रकार चलती है। हाँ तो गाइज, आमतौर पर हम देखते हैं कि हमारी बाइक के इंजन के अंदर इंजन ऑयल डलता है, लेकिन दोस्तों हमारा तो काम ही एक्सपेरिमेंट करने का है। हम आज इस बाइक के अंदर ठंडा ठंडा कूल नवरत्न ऑयल डालने वाले हैं। तो दोस्तों अब वीडियो शुरू कर लेते हैं और डाल देते हैं इसके अंदर नवरत्न ऑयल। हाँ तो दोस्तों, हमने हमारी बाइक के इंजन ऑयल को पूरी तरीके से निकाल दिया है और अंदर डाल दिया है ठंडा ठंडा खोपड़ी को ठंडा करने वाला नवरत्न हेयर ऑयल। तो दोस्तों आज हम चेक करने वाले हैं क्या ये नवरत्न ऑयल इस बाइक का खोपड़ी ठंडी कर पाता है या नहीं। तो गाइस अब शुरू कर लेते हैं, हमारी गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं और चला के देखते हैं क्या ये नवरत्न ऑयल वर्क कर पाता है या नहीं। हाँ तो गाइस, गाड़ी को चलाने से पहले एक बात बताना चाहता हूँ, अगर आप हमारे YouTube चैनल पर पहली बार आए तो हमारे YouTube चैनल कर लिए सब्सक्राइब, वीडियो कर दीजिए लाइक और सभी के साथ कर दीजिए शेयर। अब मैं इस बाइक को दौड़ाने वाला हूँ। तो दोस्तों देखते हैं ये नवरत्न ऑयल से गाड़ी चल पाती है या नहीं। आजा आजा आजा। आपको ये टंकी देखकर कुछ याद आया? जी हाँ दोस्तों, हमने इस टंकी के साथ किए हैं काफी सारे एक्सपेरिमेंट जो किए हैं। हमने हमारी गाड़ी को तकरीबन हमारी लोकेशन से 1 किलोमीटर तक चलाया। हमें गाड़ी चलाने में कुछ ज्यादा डिफरेंस नहीं लगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं साइलेंसर के अंदर नवरत्न हेयर ऑयल की काफी खुशबू आ रही है और दोस्तों गाड़ी काफी स्मूथ तरीके से चली। तो गाइस किस प्रकार का लगे वीडियो, अगर पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए गुड बाय।